हेलो गाइस, आज के नए ब्लॉग के साथ हम अपनी शेयर डिफेंडर को लेके जा रहे हैं न्यू लेवल पार करने का। ये गाड़ी में चलता है शमशान घाट है मेरे। इसका क्या लुक है गाइस, इसकी साइज बल्ला बल्ला का काम है अलग ही इसका कोप है गाइस। इसे रोड पे नहीं कर देना टॉप से भी सेव करेंगे इसका यार बेस्ट है। 150 टॉप स्पीड की मोड में ये थोड़ा क्या पीसेस होती है ना। इसका लुक है अमेजिंग। गाड़ी क्या डिफेंड गाड़ी को सिस्टम भी है अच्छा देखना क्या